नमस्कार दोस्तों, एग्जाम्सर 5 चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि दिल्ली पुलिस HCM TPU और कंप्यूटर फॉर्मेटिंग आपका कब से होगा, टाइपिंग टेस्ट आपका कब से होगा। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर। ठीक है, तो इन सभी पर मैं चर्चा करने वाला हूं। ठीक है, तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना है। जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट आपका कब से होगा। ठीक है, और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका जो भी टेस्ट है, ठीक है, आपका जितना टेस्ट है, ठीक है, जो भी आपको टेस्ट देना है, ठीक है, ये मान के चलिए कि 25, ठीक है, 25 अप्रैल तक आपका टाइपिंग टेस्ट जो है शुरू हो जाएगा। ठीक है, 25 अप्रैल से आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू होने की पूरी संभावना है। ठीक है, और आपको केवल कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट में केवल पास करना है। ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को। कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट में केवल आपको पास करना है, क्वालिफाई होना है बस। ठीक है, और टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर जो है ये आपका 25 नंबर का है। ध्यान से सुनिएगा, 25 नंबर का है टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर। ठीक है, जबकि कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट में केवल आपको पास करना है। तो अगर हम कट ऑफ की बात करें तो सामान्य मतलब यूआर का जो कट ऑफ जा सकता है वह 90 तक जाने का अनुमान है। ठीक है, अगर हम ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का 85 तक रहने का अनुमान है। अगर हम एससी और एसटी कैंडिडेट की बात करो तो इनका कट ऑफ जो है 72 तक रहने का अनुमान है। ठीक है, अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस का 83 तक रहने का अनुमान है। ठीक है, तो इतना कट ऑफ रह सकता है। ठीक है, तो वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।